विपक्ष की एक सीधी सीधी सी मांग है कि कोडीन जैसे प्रकरण में, गंभीर प्रकरण में, जो उत्तर प्रदेश के अंदर पूरी तरह से स्टॉक से ज़्यादा लोगों ने खरीद के उसको बेचा है, जो नकली फॉर्म बनाई है उसके अकॉर्डिंग उनको अधिक से अधिक बेचा है, वो कोई भी है, किसी से भी संबंधित है, किसी भी पार्टी से, उसकी उच्च स्तरीय जांच करा के उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। नेता प्रतिपक्ष ने मांग की कि आप क्या जांच कराएंगे, लेकिन सरकार की तरफ से उसका कोई बयान नहीं आया। हम लोगों का सिर्फ इतना सा ही सवाल है कि सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए और उसकी जांच की जाए, वो कोई भी अधिकारी है।